बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एनिमल सक्सेस यूट्यूब चैनल। व्यूवर्स, मैं हूं राना ज़ैनुल आबिदीन और लोकेशन है जी डिस्ट्रिक्ट विहार। बकरी फार्मिंग के अंदर जो है कुछ नस्लें ऐसी होती हैं बकरियों की कि जो जल्दी तैयार हो जाती हैं, यानी वो बलूगत को पहुंच जाती हैं, बड़ी हो जाती हैं और बच्चे ज़्यादा पैदा करने की सलाहियत रखती हैं। इसी तरह की ये मैं साथ अटैच भी कर रहा हूँ। ये ब्लैक कलर के अंदर बकरी है जी। सींग इसके नहीं है, सींगों से मोनी है, घोनी है जी। और ये बॉडी स्ट्रक्चर आपके सामने है, लेकिन इस दरमियाने बॉडी स्ट्रक्चर के साथ हवाना बड़ा अच्छा बनाने की ये नस्ल सलाहियत रखती है। और ये एक भाई ने, ये कह लें कि तकरीबन 2-2.5 साल पहले एक छोटी सी पाठ उनके पास आई, सिर्फ एक पाठ। ये जो आप बड़ी बकरी है, ये छोटी सी पाठ थी, दूध पीती चंद दिनों की। वो उन्होंने पालना शुरू कर दी, यानी घर में रख के गाय भैंस के दूध के ऊपर उसको पाला। और वो जो है वो 7-7.5 महीने की जाके क्रॉस हो गई। वो यही समझते रहे कि ये टेडी सी है, छोटी सी है, यानी हवाने दूध का थनों के साइज़ का तब अंदाज़ा नहीं था कि ये क्या करेगी। लेकिन जब वो पट तैयार हुई, उसने पहले सूए के अंदर 2 बच्चे दिए, लेकिन हवाना बड़ा बाकमाल बनाया, थन बड़े अच्छे निकाले। फिर जो है वो महीने 1.5 के अंदर दोबारा क्रॉस होके फिर 3, यानी बच्चे 2 से कम कभी नहीं दिए जी। यानी 2-2.5 सालों में अब तो उनके पास माशाल्लाह 30 के करीब जानवर हैं। 2 सालों में एक वो छोटी सी पट से 30 के करीब जानवर है। और सबसे मज़े की बात है, ये 2025 के अंदर अब बड़ी बकरियां जो उनके पास यानी बच्चों वाली हैं ना, ये बच्चे पैदा कर सकती हैं, वो 3 हैं। वो 3 बकरियां हैं जिन्होंने बच्चे पैदा किए हैं 2025 के अंदर 2 मरतबा। यानी एक मरतबा उन्होंने 5वें महीने के आगाज़ में, यानी मई के शुरू में वो कह रहे हैं कि बच्चे पैदा किए। और एक दफ़ा अब जो है वो दिसंबर में उन्होंने बच्चे पैदा किए। यानी वो क्रॉस हुई होंगी, लेट्स सपोज के जनवरी के अंदर लगा ले, दिसंबर के अंदर, पिछले दिसंबर में उन्होंने जाके मई में डिलीवर किया। फिर वो दोबारा जो है जून के एंड पे या जुलाई में फिर क्रॉस हो गई और उन्होंने अब दिसंबर में डिलीवर कर दिया उन तीनों ने। यानी 3 बकरियों ने 2 सूए दिए जी साल के अंदर। 2025 के अंदर 2 मरतबा डिलीवर किया है और बच्चे माशाल्लाह से दिए हैं जी 17 बच्चे 3 बकरियों ने 2025 में दिए हैं। और 2 से 2.5 साल में एक छोटी सी पट से, जिस तरह की पट ये कह लें कि मेरी गोद में बैठी है, दूध पीती बच्ची जो है, इस उम्र की पट ने 2 से 2.5 साल में रंग लगा दिए कि जानवर 30 कर दिए। और उनमें से कुर्बानी भी की, कुछ सेल भी किए। इस तरह भी हो जाता है। हर बकरी इस तरह नहीं करती और हर बंदे के साथ इस तरह नहीं होता। याद रखिएगा, रिज़्क बंदे के मुकद्दर का भी होता है, रिज़्क बंदे के मुकद्दर का भी होता है। और ये रिज़्क की एक बेहतरीन शक्ल है ये बकरी या कोई भी जानवर जो है, इसका ग्रो करना, इससे जो है इंसान को रंग लगना, इसके बच्चों की प्रोडक्शन जो है, ये इसकी भी एक शक्ल है। बहरहाल ये नस्ल आपके सामने है, ये किस तरह के बॉडी स्ट्रक्चर की है। और अब इन्होंने बच्चे कैसे पैदा किए थी। जब ये मई के अंदर इन्होंने बच्चे दिए तो तब दिए 8 बच्चे जिन्होंने पैदा किए, जिनमें 2 बकरियों ने 3-3 और एक ने 2 बकरियों ने 3-3। अब ये जो खड़ी है ना, ये उसकी बेसिकली बड़ी बकरी नहीं है, ये उसकी भी बेटी है आगे। इसने पहले सूए से ही 3 बच्चे देने शुरू किए। पहले सूए में 3, अब ये सेकंड टाइमर है और इस दफ़ा इसने 4 बच्चे दिए हैं। बहरहाल मैं पहले आपको मई वाला, यानी पहला सूआ 2025 का जो इनका था, उसमें 8 बच्चों की तफसील बता रहा हूँ कि 2 बकरियों ने 3-3 और एक ने 2। होते इसी तरह के हैं, ज़्यादातर बगैर सिंगों के, कुछ सिंगों वाले भी आ जाते हैं, क्योंकि बकरे जो क्रॉस होते हैं वो सिंगों वाले होते हैं। लेकिन अक्सर जो हैं वो इनके पास बगैर सिंगों वाली ये नस्ल है, सींग नहीं है। ये बॉडी स्ट्रक्चर आपके सामने है। लेकिन हवाना इसी तरह का है, दूध बड़ा अच्छा उतारती हैं। हवाना बड़ी बड़ी बकरियों से अच्छा है। जो कहते हैं ना कि फ़लाँ नस्ल की है, ये फुल प्रोडक्शन वाली है, फ़लाँ घराने से आई है, उस तरह के हवाने। और थन बड़े नरम है, बड़े सॉफ्ट है और हवाना बराबर है। मैंने इनकी ये तमाम जो बकरियां फिर रही हैं, इनमें हवाने को देखा, किसी थन में फ़र्क नहीं है। यानी चड्डा काना नहीं हुआ, साड़ू की अलामत नहीं है। ये भी बाज़ जीन्स के अंदर चीज़ होती है कि वो स्ट्रॉन्ग जीन्स होते हैं, हवाने लाजवाब होते हैं। अब दिसंबर में डिलीवर किया तो इस बकरी ने 4 और बाकी जो 2 हैं उनमें से एक ने 3 और एक ने 2, 9 बच्चे। 8 तब 9, अब 17 बच्चे 2025 में 3 बकरियों ने। अब ज़रा अंदाज़ा लगाएं, अगर हम कैलकुलेटर की तरफ आएँ, कैलकुलेशन करें, अगर इस तरह की सूरत हाल हो तो बकरी बंदे को कहाँ से कहाँ ले जाती है। ये इनकी इंटरेस्ट भी नहीं थी। ये कह लें कि बच्चों को जिस तरह से कोई रिलेटिव, कोई जानने वाला, कोई दोस्त, कोई गिफ्ट नहीं दे देता, इस तरीक़ेकार से ये पट गिफ्ट आई।
और वो गिफ्ट कह लें कि इतना मुखलिसाना था कि उसने जो है इनका जो बाड़ा है वो एक बकरी से बाड़ा बना दिया, भर दिया। वो पंजाबी में कहते हैं ना वेड़ा भर देता, ये वेड़ा भरने वाली बात कर दी कि वो इतना मुखलिसाना हो कि उन्होंने इनके साथ कह लें कि अच्छाई की, इस तरह की नस्ल दे दी कि वो साल में 2 मरतबा सुआ भी दे रही है। और औसतन बच्चे जो हैं वो 2 से ज़्यादा आ रहे हैं, ज़्यादा आ रहे हैं। 2 तो मिनिमम है ना, वरना बकरियां 3 बच्चे दे रही हैं, 2 दे रही हैं, अब तो 4 दे दिए। ये 4 वैसे पहली दफ़ा ही दिए हैं, इससे पहले ज़्यादातर 2 बच्चे और 3 बच्चों की रेशो रही है। तो अगर हम इसकी कैलकुलेशन लगाएं कि साल के अंदर ये 17 बच्चे जो हैं 5-6 महीने के करके भी अगर सेल आउट किया जाए, जिस तरह की मार्केट चल रही है, 30-35 हज़ार का बच्चा सेल आउट हो जाता है। यानी ये कह लें कि लाख रुपए के 3, तो ये 6 लाख के बच्चे दे दिए इन्होंने। एक साल के अंदर ये जो 3 बकरियां इन्होंने बच्चे 6 लाख के दे दिए। और खाया कितना होगा जी, बकरी कितना का खा लेगी। और जिस तरीक़ेकार से ये उनको पाल रहे हैं, तो बड़े जानवरों वाली खुराक साथ थोड़ा बहुत जो है इनको डाल दिया जाता है, खुश्क चारा सर्दी के अंदर और दाना वगैरह। ये कह लें कि बकरी जो है वो साल में ज़्यादा से ज़्यादा खा जाएगी। 50 हज़ार 3 है तो 1.5 लाख खा जाएंगे। 1.5 लाख खा के, या 2 लाख, चलो बच्चों का भी 50-60 हज़ार अगर आप लगा लें, लाख भी लगा लें, 2.5 लाख हो और 6 दे रही है, यानी 50% से ज़्यादा जितना आप ख़र्चा कर रहे हैं उसका तकरीबन 60% आपको प्रॉफिट आ रहा है। तो ये बकरी फार्मिंग में हो सकता है। अब इसका अगर हम कंपैरिजन करें बड़े जानवरों के अंदर, जो बड़े जानवर हैं, जारी बात है कि मैं बकरी फार्मर हूँ, मैं बकरी का शौकीन हूँ, मैंने बकरी की बात करनी है और दलील दे रहा हूँ आपको कि बड़ा जानवर, पहली बात तो यह हो कि इतनी जल्दी प्रिपेयर ही नहीं होता, तैयार ही नहीं होता, बलोगत को नहीं पहुँचता। 2.5 साल में जाके तो मेरे ख्याल में अगर भैंस हो तो वो पहली दफ़ा भी डिलीवर नहीं करती, यानी एक दफ़ा भी वो डिलीवर नहीं करती। और वो अगर वैसे कीमतें उनकी भी बड़ी हाई हैं, वैल्यू बड़ी हो चुकी है। एक आम जो थोड़ी सी कह लें कि दूध वाली है, बहुत ज़्यादा दूध भी नहीं है, वो भी 4.5-5 लाख की है ताज़ा सुई हुई भैंस जो है, जो मैं सुनता रहता हूँ। जाहिर बात है कि मुझे इतना पता नहीं है उनका, 4.5-5 लाख की है। लेकिन इसके बावजूद अगर वो 4.5 या 5 लाख की भी है 2-2.5 साल में, तो ये 2-2.5 साल में 1 से 30 हो रही हैं। अगर हम इसका कंपैरिजन करें तो ये उससे फिर भी 4 गुना बेहतर है। बकरी जो है वो 4 गुना है, ये फिर भी वो 0 से 20 लाख पे जा रही है, वो 4.5 लाख पे जा रही है बड़ी जो। गाय जो है वो चलो एक दफ़ा डिलीवर कर देगी, अगर उसके साथ भी हम कंपैरिजन करें, कीमतें हर चीज़ की अप हुई हैं, नो डाउट। लेकिन इतनी जल्दी ये हर बकरी वैसे तैयार नहीं होती जिस तरह से ये हुआ है। जाहिर बात है कि मैंने ये चीज़ जो है इसको यूनिक देखा है, यूनिक ऑब्ज़र्व किया है, बाकियों से अलग देखा है, तो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि इस तरह भी हो जाता है। जाओ भाई, जाओ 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 खेलो, कि इस तरह भी हो जाता है। तो ये आपके सामने चीज़ रखी है। बाज़ दफ़ा इंसान जो है वो जब किसी काम में आता है उसकी उतनी सोच भी नहीं होती कि मुझे इससे इतना बेनिफिट हो जाएगा। तो ये बकरी फार्मिंग ऐसा काम है, लेकिन इसके लिए स्टेबिलिटी चाहिए, स्टेबिलिटी, कंसिस्टेंसी, कि आप मुस्तकिल मजाजी के साथ और मुसलसल लगे रहें। ये रंग लगा देती है, नस्ल इम्प्रूव हो जाती है। हाँ, बच्चों की तादाद का बकरी के साथ ज़्यादा ताल्लुक़ है। मैं इसके ऊपर अलग से डिबेट भी कर दूंगा, आपके सामने दलाइल के साथ बात कर दूंगा कि बच्चों की तादाद बकरे की तरफ से नहीं, बकरी की तरफ से आती है। ये जीन्स बकरी में होते हैं कि वो ज़्यादा बच्चे पैदा कर सकती है। और कौन सी बकरी ज़्यादा करती है ये एक अंदाज़ा हो सकता है, एक ऑब्जर्वेशन हो सकती है, ये भी आपके सामने कंक्लूजन रखूँगा। लेकिन बहरहाल ये नस्ल आपके सामने है, 4 बच्चे पालने की सलाहियत रखती है। दूध की मिकदार इतनी है कि 3.5 kg ऑन एवरेज दूध इसके पास है, यानी 3.5 kg दूध की कैपेसिटी है। 2 से 3 बच्चे आमूमी तौर पे और 4 भी मैक्सिमम ये बच्चे दे सकती हैं और उनको पाल सकती हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि आपको फीडर उठाने की ज़रूरत नहीं है। 4 बच्चे हैं बकरी के नीचे और बकरी उनको पाल रही है, इतनी दूध की कैपेसिटी उसके पास है। तो अगर हम ये चाहते हैं कि हमने फार्मिंग को बच्चों के हवाले से, यानी नस्ल के ऊपर बहुत ज़्यादा हैवी की तरफ नहीं जाना है, बच्चों को लेना है और लेने के बाद जो है वो जिस कैपेसिटी के भी हैं, यानी दरमियाने दर्जे के, दरमियाने साइज़ के, उनको तैयार करके उनसे अर्निंग करनी है, तो ये एक बेहतरीन सोर्स ऑफ इनकम है, एक बेहतरीन कारोबार है। दुआ में याद रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।